जट जिन्होंने वालों जगे गाल्ब नूं साडा मुंडा छापा ते रिंकू कंधावा बणियां उन्हां वालों जगे गाल्ब दा विशेष तौर पर सन्मान किया जाऊगा। लै भी परे हो जाओ ग्राउंड जिहड़ा बेला कर दो आओ आ गया टमाटरी हुण ग्राउंड दे विच सबराज जी ग्राउंड चों बाहर सोरे मूहरे बैठे ने जिहड़े खड़े ने स्टेज दे मूहरे उन्हां नूं प्लीज बेनती आ कि थोड़ा थोड़ा पिछे नूं ये बेनती है ग्राउंड जिहड़ा बेला कर दिओ क्योंकि मशीनरी है हथ बन गए। साई का पंजाब का कप है कल नूं ला ही रखना साढ़े नीचे संबंध वीडियो वाला विशेष सत्कार होगा मेरे वीडियो भी ताली मार दो दर्शक वीडियो आ गया स्वराज ग्राउंड के साढ़े मैंबर सिद्धमा उन्होंने साथ दर्शन सिद्धमा साढ़े 4 बजे ने भूटान उन्होंने साथ प्रदीप कौर भी साढ़े 4 बजे ने जिन्होंने बड़े योगदान है साढ़े इस बड़ी कप के लिए आगे तो सारा वीर इकबाल संधू वाला जी और ना जीत कत्याल इकबाल बंधुआ में जीत कत्याल 28 तरीक के कत्याल के कबड्डी कप में बंदे सारे अब बाप को मुकाबला करने वाली कौम मेरे वीडियो और रंगले पंजाब के पंजाबी योधे यार साढ़े सुरेंद्र गिल जी मनीला उन्होंने वालों दिमाग के गिदन वाले बाड़ियों के लिए 10,000 रुपया लखा साडा बड़ी मेहनत की है साढ़े यार के बाबा नानक साहब की बात रखे विशेष तौर पर पैसे लेके पुजे और कल तलमन का जो कबड्डी कप खेड़ा जाना वो नोट करो तलमन का कबड्डी कप है कल साढ़े सरकारी ठोकर की आएगी लाठी टेस्टी काटनी उन्होंने सारे देखो दुनिया के खुशियां पंजाब दियां गल्लां कोई दुनिया की खुशियां ये है पंजाबी मेरे वीरों मौत को मुकाबला करते हैं अज देखते हो पूरी दुनिया में आ रोक रोक के सकती है उधर भाई लंगर सिद्धमा धूडोबर जिन्होंने बहुत बड़े योगदान है साढ़े कबड्डी कप के रिंकू नीला कनेडा के जट कनेडा पहुंच गया और चिट्ठियां बैर से पाँगी वो भी कनेडा की धरती से कहते बल्ले बल्ले हुई गई मेरे वीडियो के नाल जरा अज का आओ मार दो पारियां जोरदार भाई क्या बात है क्या बात है तेरा धीरे के कप का नजारा नहीं लिखा बल्ले बल्ले फौजी मित्रों नहीं लिखा उधर पहला नाम जरा अज का साढ़े युवराज रंधावा जी ते नीचा ढंडवाल सारा यूएसए उन्होंने वालों दिता जाना है ते दूसरा नाम सरदार मेजर सिंह जी बराड़ भलूर कनेडा उन्होंने वालों दिता जाना है आवाज नजर हैप्पी माने वाला कहना सारा वीर जेकर ग्राउंड थोड़ा कैड़ा होता गल वक्री होनी सी भरावा गल होनी वक्री है सिंह निके वीडियो तारी मार दो गबरू ने नाते लगे तारी मार दो वो लक्के का कप है 30-31 फरवरी का वीडियो जिसके बाद कबड्डी ओपन का 60,000 से 41,000 नाम है मोटरसाइकिल पैसे खिलाड़ी हो गए सारे खिलाड़ियों को मार दो तारियां बाले वाला हैप्पी साडा वीर कहते रिहाई पकाउण दे लिए आया है प्रबंधकों के नाल मिंटू सरपंच नाल मेजर भलूर का जलंधर सिद्धू का रिंकू पीले का लैंबर सिद्धवा का धलूर चौधरी का कहते हैप्पी की गुड्डी की तैयारी है ये दुनिया करारे चाहे लख परचे इदा होंगे रहणगे यारां दे चर्चे जी भावें पिंड दे विचारे चौकी है जट पुठिया कमां दा शौकी है जट पुठिया कमां दा शौकी है जट पुठिया कमां दा शौकी है माले वाला हैप्पी आया हुआ है दुनिया कहते यार सोचा तो पै गई है भी ट्रैक्टर के देखने में ट्रैक्टर ही लगता है ट्रैक्टर के देखने में ट्रैक्टर ही लगता है भरा का बड़ा धन्यवाद है क्योंकि वीर ने कहते कितने होर जाना सी है पर यारी है माले वाला आया है माले कप कहने मेजर भलूर होनी जलंधर सिद्धू होनी चढ़ाते हैं बड़िया रौनक लग रही है ये माले वाली हैप्पी का विशेष तौर पर धन्यवाद है पूरी खेड क्लब वालों बाकी कहने मिंटू सरपंच
ਮੇਜਰ ਸ੍ਰੀ ਪ੍ਰਾਰ ਭੂਰੋ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸ੍ਰੀ ਸਿੱਧੂ ਦਾ ਮੇਰਾ ਭਰਾਵਾ ਵਾ ਪਿਆਰਾ ਬਾਹਲੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਉਸੇ ਵੀ ਨਾ ਵੀਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਕਬੱਡੀ ਕੱਪ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਯਾਰੀਆਂ ਨਿਭਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸਟੰਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਰਾ ਵੀਰ ਐਨ ਸਵਾਦ ਲੈ ਕੇ ਸਟੰਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਬਾਹਰ ਕਰੂ ਤੇ ਸਿੱਧੂ ਕਸਰਵਾਲੀ ਇਹ ਉਹਦਾ ਸਵਾਦ ਏਰੀਆ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਵੱਡਾ ਪ੍ਰਮੋਟਰ ਸੈਕਟਰ ਬਣੀ ਵਾ ਇਹਨਾਂ ਵੀ ਸਵਾਦ ਆ ਗਿਆ ਸਵਾਦ ਵੱਧ ਗਿਆ। ਉਧਰ ਮੇਜਰ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜਵੀ ਨਾਲ ਜਲੰਧਰ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦੀ ਭੱਜੀ ਪੁਰਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕਾਬਲ ਗਿੱਲ ਗੁਰਲਾਲ ਗਿੱਲ ਮਾਣੂਕੇ ਵਾਲਾ ਤੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਸ਼ੀਰਾ ਮੱਲੇ ਵਾਲਾ 6 ਫਰਵਰੀ ਸੱਦੇ ਵੀ ਲਾ ਰਿਹਾ ਮੱਲੇ ਵਾਲਾ ਸ਼ੀਰਾ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਰਿੰਕੂ ਵੀ ਲਿਆ ਯਾਰਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਸਵਾਦ ਸਟੰਟ ਦਾ ਸਵਾਦ ਲੈ ਕੇ ਵੇਖਿਓ ਐਨ ਵੱਖਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਕਿ ਬਾਕੀ ਜੱਟ ਪੁੱਠਿਆਂ ਕੰਮਾਂ ਦਾ ਸ਼ੌਕੀ ਹੈ ਭਾਈ ਜੱਟ ਪੁੱਠਿਆਂ ਕੰਮਾਂ ਦਾ ਸ਼ੌਕੀਆ ਬਾਹਲੇ ਵਾਲੇ ਕਮਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਬਾਹਲੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਉਹ ਟਰੈਕਟਰ ਲੈਣਾ ਜਿਹੜਾ ਤਾਂ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਹੀ ਚੱਲਦਾ ਇਹ ਤੇ ਮਾਲੇ ਵਾਲੇ ਥੋੜੀ ਹੈ। ਉਹ ਆ ਉਧਰ ਲਾਲੀ ਢੇਸੀ ਸਾਡਾ ਵੀਰ